बाड़मेर रेलवे स्टेशन पर विंस्पायर कंपनी के मार्फत लगे सफाई कर्मचारियों ने अपनी विभिन्न मांगों को लेकर मंगलवार को रेलवे स्टेशन पर प्रदर्शन किया। कर्मचारियों ने बिना सूचना दिए इन्हें काम से हटाने पर स्टेशन अधीक्षक को ज्ञापन सौंपकर काम से नहीं हटाने की मांग की। प्रदर्शन के दौरान बड़ी संख्या में कर्मचारी उपस्थित रहे। बाड़मेर रेलवे के अधीन विंस्पायर कंपनी में कार्यरत कार्मिकों ने मंगलवार को दोपहर बाड़मेर रेलवे स्टेशन पर प्रदर्शन करते हुए आरपीएफ थाना प्रभारी और रेलवे अधीक्षक के नाम ज्ञापन सौंपा। कार्मिकों ने प्लेटफॉर्म पर नारेबाजी करते हुए विंस्पायर कंपनी के खिलाफ प्रदर्शन किया। उन्होंने 2 महीने का बकाया सैलरी, EST, IPF दिलाने की मांग की है। सर, इसमें अचानक बंदों को अवगत करवाए बिना सूचना के ही अचानक निकाल दिया गया सर। इसमें सब बंदों को ऐसा बोला गया था कि कंपनी की तरफ से 4 साल का टेंडर है, तो उसमें जो बंदे लगे थे वो अपना कोई कारोबार चला रहे थे, कुछ अपना शॉप चला रहे थे, बिजनेस जो भी कर रहे थे। अब उनको बोला गया कि आप आ जाओ कंपनी में लग जाओ, तो सभी बंदे कंपनी में आ गए। तो अचानक उन बंदों को अवगत करवाए बिना ही निकाल दिया गया। तो उसका रीज़न बताया जाए हमें। किसमें कार्य कर रहे थे आप? हम विंस्पायर कंपनी में कार्य कर रहे थे। यहाँ पर? हाँ सर। यहाँ पर क्या काम था आपका? यहाँ सफाई का काम, यहाँ पर जो भी ट्रेन के अंदर आउट वॉशिंग वगैरह से अंदर की टेस्टिंग वगैरह सफाई का काम चलता था। पूरी गाड़ी को कोच क्लीन करके हम देते थे यहाँ पर। ज्ञापन में उन्होंने बताया कि विंस्पायर कंपनी ने उन्हें 4 साल के एग्रीमेंट के साथ काम पर रखा था, लेकिन मात्र 3 महीने में ही उन्हें कार्य मुक्त कर दिया गया। इससे कार्मिकों में रोष व्याप्त है। कार्मिकों के अनुसार जब तक उन्हें बकाया राशि नहीं मिल जाती है तब तक वो कार्य का बहिष्कार करेंगे। साथ ही अन्य कार्मिकों को भी कार्य नहीं करने देंगे। कार्मिकों ने रेलवे अधीक्षक समेत आरपीएफ थाना प्रभारी को ज्ञापन सौंपकर बकाया सैलरी समेत EST एवं IPF दिलाने की मांग की है।